हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप सब लोग ठीक होंगे। गाइस, जैसा कि आपने देख लिया होगा, थंबनेल के सब्जेक्ट में बात करने वाले हैं। तो उसी से रिलेटेड बात करेंगे। एक वैकेंसी है काफ़ी अच्छी, फ्रेश बाइक मैकेनिक की। फुल डिटेल के साथ में क्या टर्म कंडीशन है, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एज क्राइटेरिया क्या है, सेक्टर क्या रहेगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर पहली बार आ रहे हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि भविष्य में जो भी वीडियो अपलोड करें इसी वैकेंसी की नई अपडेट तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को ऐसे ही मुफ्त में मिलती रहेगी। तो बात करते हैं इस वैकेंसी के बारे में, जो कि सऊदी अरब सेक्टर दम्माम की है। फिर ये बाइक मैकेनिक की जो है रिक्वायरमेंट है अर्जेंटली, और इसमें ड्यूटी की बात करें तो 10 घंटे की रहेगी ड्यूटी, और उसमें एज लिमिट है जो है 21 से 35 तक का बंदा अप्लाई कर सकता है। सैलरी का बेहतरीन है, 1400 प्लस ओटी लगेगी। इसके बाद में 10 घंटे की ड्यूटी के बाद में जो भी आपका वो ओटी में ऐड होगा तो ऑलमोस्ट आपके 35 या 40 के इंडियन पड़ जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और ये वैकेंसी जो है कि रजिस्टर्ड ऑफिस के थ्रू है, इसके बीच में कोई भी एजेंट का रोल नहीं है, डायरेक्ट लाइसेंसी ऑफिस के थ्रू है। तो बिंदास होकर जो भी सीरियस कैंडिडेट हैं उनको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा, वो जो है संपर्क करें, अपने डॉक्यूमेंट PDF में भेजें, जल्द से जल्द अप्लाई करें इसमें, क्योंकि टाइम जो भी वैकेंसी आती टाइम नहीं लगता है, फुल हो जाती है। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसी अपडेट पाने के लिए अभी से सब्सक्राइब कर दें और लाइक का बटन दबा दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ में। जब तक अपना फैमिली का ख्याल रखना। थैंक्स फॉर